हे फ्रेंड्स, रिसेंटली मैं अपने लिए एक अच्छा सा लैंप लेने की सोच रही थी। मित्राया की प्रोफाइल पर मुझे काफ़ी अच्छे लैंप्स के ऑप्शन देखने को मिले। इनकी वेबसाइट पे बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल थे एंड यहाँ से मैंने अपने लिए ये ब्यूटीफुल सा लैंप ऑर्डर कर लिया। काफ़ी अच्छी क्वालिटी है इसकी, पिरामिड शेप है इसका, काफ़ी अच्छा है, क्वालिटी वाइज बहुत अच्छा है, प्रीमियम क्वालिटी है एंड लुक वाइज भी काफ़ी अच्छा लगता है। एंड मैंने इसे अपने बेडरूम में प्लेस कर लिया। आप चाहें तो आप इसे अपने लिविंग रूम, डाइनिंग रूम, ड्राइंग रूम में कहीं पर भी प्लेस कर सकते हैं। ये काफी ज्यादा ब्यूटीफुल है और काफी ज्यादा एस्थेटिक फील देता है। गाइस, अब आप किसका वेट कर रहे हैं? अगर आप भी रीजनेबल प्राइस में अच्छे लेंस चाहते हैं मित्राया की वेबसाइट पर जाकर आप अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। गाइस, व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? गो एंड ऑर्डर नाउ।